या हाय दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं पंकज टेक इन्फो चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका रैम कैसे अपग्रेड करना है आपको। तो सबसे पहले आपको लैपटॉप को शट डाउन करना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ से इसके जो स्क्रूज है वो सब निकालना पड़ेगा। हमें इसकी रैम अपग्रेड करनी है। यहाँ पे अगर आपके पास ऐसा कुछ कार्ड है तो आप कार्ड यूज़ कर सकते हो, आपका एटीएम कार्ड, उससे भी आपका ये निकल जाए। आपको बस एटीएम कार्ड को यहाँ से अंदर प्रेस करके बस पॉप करना है। अगर आपके पास मोबाइल ओपनर है तो आप उससे भी आप उसको कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आपका जो अनयूज एटीएम कार्ड है या वेस्ट कार्ड है तो उससे आप कर सकते हो। प्लास्टिक का कोई भी हार्ड प्लास्टिक का कुछ भी आप यूज़ करके इसको निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपका रेगुलर हार्ड डिस्क आता है। अगर आपको SSD आपको यहाँ पे बिठाना है तो आप यहाँ पे SSD आपका माउंट कर सकते हो। यहाँ पे आपको SSD के लिए अलग से जगह दे दिया। हम इसके लिए अलग से टॉपिक पे आपको बता देंगे कि SSD क्या होती है, हार्ड डिस्क क्या होती है। तो रेगुलर आप जब देखते हो तो ये हार्ड डिस्क के सिस्टम में, और अभी नई जो टेक्नोलॉजी है वो SSD है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे है। हमें यहाँ पे दो रैम दिखाई दे रहे, तो एक स्लॉट यहाँ पे एम्प्टी है। तो हमें इस स्लॉट पे एक रैम हमने परचेस की है, जो आपको साइड में लिंक पे दिख रही होगी स्क्रीन पे। वो अडाटा की रैम हमने 4GB की मंगाई है, वो यहाँ पे इसके ऊपर इंस्टॉल करना है। तो ऑलरेडी यहाँ पे 4GB रैम है, हमें और 4GB रैम ऐड करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अडाटा की ये रैम है जो मैंने मंगाई की है, ये देख सकते हो आप, ये रैम है अडाटा की। तो मैं यहाँ पे इसको सिंपली यहाँ पे बस सेट कर रहा हूँ और उसके बाद बस यहाँ पे बस प्रेस कर रहा हूँ। तो ये हो गई हमारी रैम फिटिंग। और उसके बाद हम एक बार इसको ऑन करके देख लेंगे कि कैसा होता है। पहले हम इसको एक बार कवर फिर से लगा देते हैं, और जैसे ये फिट था तो वैसे ही हम उसको पहले फिट करके लेंगे, ठीक है। तो हम इसको पहले एक बार ऑन करके देखते हैं कि ये ऑन हुआ कि नहीं।